हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल हैक द वर्ल्ड। तो अगर आप हमारे सब्सक्राइबर हैं और हमारे वीडियो को रेगुलरली वॉच करते हैं तो आपने ध्यान दिया होगा कि हमारे यूट्यूब चैनल पे स्मार्टफोन एंड स्पीकर से रिलेटेड कंटेंट आते हैं। इसमें हम उनके अनबॉक्सिंग करते हैं और उनकी टेस्टिंग करते हैं। तो हमने सोचा कि क्यों ना पीसी रिलेटेड कंटेंट पे वीडियो बनाया जाए, क्योंकि हम करने वाले हैं एक पीसी बिल्ड जो कि एक मिड रेंज पीसी होगा और वो 80 to 90,000 तक का पीसी होगा। क्योंकि हमारा पुराना पीसी जो है उसमें हम काफ़ी गुड क्वालिटी की वीडियो एडिटिंग नहीं कर पाते फ्रेंड्स, तो इसीलिए हमें फ़ोन पे वीडियो एडिट करना पड़ता है। इसीलिए हमने सोचा कि क्यों ना एक नया पीसी ही बिल्ड कर लिया जाए। तो हम एक सीरीज़ निकालने वाले हैं जो कि हमारी फर्स्ट सीरीज़ होगी, जिसका नाम है प्रोसेसर टू प्रोसेसिंग। जैसा कि आपको नाम सुनने में लग रहा होगा फ्रेंड्स, प्रोसेसर टू प्रोसेसिंग यानी हमारे सारे पीसी की छोटे छोटे पार्ट्स की अनबॉक्सिंग करेंगे, उसकी रिव्यू करेंगे, उसकी टेस्टिंग करेंगे, उसके बाद पीसी की परफॉर्मेंस को टेस्ट करेंगे, बेंचमार्क भी हम आपको दिखा देंगे फ्रेंड्स। वैसे भी यूट्यूब पे पीसी रिलेटेड काफ़ी कम वीडियो होते हैं, तो अगर आपको इंटरेस्ट है पीसी रिलेटेड कंटेंट में तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल और हमें फॉलो कीजिए इंस्टाग्राम, फेसबुक और टेलीग्राम पे, और कर लीजिए प्रेस उस बेल आइकन को ताकि सारी अपडेट आपको मिलती रहे। फ्रेंड्स अभी रुक जाइए, अभी वीडियो एंड नहीं हुआ है। सो जैसा कि आपने हमारे पहले वीडियो में देखा था कि हमने कहा था कि स्मार्टफोन की एक सीरीज़ निकालने वाले हैं जिसमें हम चीपेस्ट स्मार्टफोन से लेके फ्लैगशिप स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग करेंगे। तो वो कुछ कारण से नहीं हो पाई फ्रेंड्स, तो वो हमारा सेकंड सीरीज़ रहेगा जो कि फर्स्ट सीरीज़ को ख़त्म होने के बाद लॉन्च होगा। तब तक के लिए अगर आपको ये दोनों सीरीज़ में इंटरेस्ट है तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, और अगर आपको और कोई भी टेक्निकल थिंग्स की अनबॉक्सिंग देखनी है तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। हम उसकी अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने की पूरी पूरी कोशिश कर लेंगे फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स आज हमारे चैनल पे 200 सब्सक्राइबर हो चुके हैं। मैं जान रहा हूँ फ्रेंड्स कि ये काफ़ी ज़्यादा नहीं है, लेकिन काफ़ी मैं आज खुश हूँ। मैं जान रहा हूँ फ्रेंड्स कि 1K सब्सक्राइबर तक आप काफ़ी जल्दी अपने सपोर्ट से हमें लेके चले जाएंगे। ऐसे ही नए नए वीडियो और सीरीज़ लॉन्च करते जाऊंगा। तो मिलते हैं हमारे सीरीज़ की फर्स्ट वीडियो में 2 दिन के बाद। तब तक के लिए बाय बाय।